नमस्कार दोस्तों, ये मेरा वर्बेना का फ्लावरिंग प्लांट है और वर्बेना के जो पौधे होते हैं वो सभी के मन को मोह लेते हैं क्योंकि इसमें इतने खूबसूरत रंग होते हैं और इतने खूबसूरत इसके फूल होते हैं। इसके फूल छोटे छोटे गुच्छों में आते हैं, क्लस्टर के रूप में इसके फूल निकलते हैं जो कि हर किसी को अपनी तरफ आकर्षित करते हैं। इसे हमने अपनी बास्केट में आधी मिट्टी और आधी वर्मी कंपोस्ट में लगा रखा है। वर्मी कंपोस्ट फूलों वाले पौधों के लिए बहुत ही अच्छी खाद होती है।